सो हेलो गाइस, राइड विद रोहित ब्लॉग्स। तो कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली, वो सब अच्छे होंगे। तो भाई आज एक सीन हो गया, मैंने फिर वीडियो क्लिप देखी तो भाई उसमें आवाज़ ही नहीं आई है कुछ भी। तो उसके लिए मैं सॉरी चाहता हूँ गाइस यार। और 2 घंटे का ब्लॉग हमारा पूरा ख़राब हो गया, तो आज के लिए एडजस्ट कर लेना गाइस, ठीक है। तो अभी हम निकल चुके थे भाई वहाँ से, चेक कर सकते हो अभी। मतलब आज का ब्लॉग सुबह बना रहे थे, तो चेक कर सकते हो भाई। बैटमैन की स्पीड भी चेक कर सकते हो। बैटमैन इतना ज़्यादा मज़ा आता है भाई बैटमैन को चलाकर। चेक कर सकते हो बाइक को जल्दी रैप करवाने वाले हैं तो 1K सब्सक्राइबर जल्दी से जल्दी कंप्लीट कराओ भाई। ये चेक करो भाई बैटमैन की पावर। तो आज के ब्लॉग में आपको होप करता हूँ कि मज़ा आएगा। तो भाई सॉरी यार, उसके लिए आवाज़ नहीं आई, माइक पता नहीं कैसे ख़राब हो गया था, तो उसको छोड़ो अभी। चेक कर रहे हो अभी हम जा रहे हैं भाई मेट्रो स्टेशन। एक स्टेशन है भाई उधर, अच्छी सी लोकेशन है, आपको दिखाने वाला हूँ। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहना। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले सबसे पहले हम एम्बुलेंस को ट्रैफिक में से निकाल रहे थे। एम्बुलेंस का सायरन बज रहा था, तो मैं ट्रैफिक क्लियर कर रहा था भाई। ये चेक करो, कार वाला बीच में चल रहा था, मैंने हाथ भी दिया उसको साइड करके। एम्बुलेंस वाले भैया की मदद भी की हमने, चेक कर सकते हो। आगे चल रही थी और एक कार, तो फिर मैंने उनको भी साइड करवाया। भाई आज का जो ब्लॉग बना था ना भाई यार, क्या बोलूँ अभी, उसमें आवाज़ ही नहीं आई है, तो उसके लिए यार सॉरी यार। प्रे करूँगा कि आगे अगला वीडियो जब भी बनाऊँगा तो भाई मैं पहले सबसे पहले माइक चेक करते जाऊँगा यार, ठीक है ना। डब बत्ती बोर थले काली कार है, डब बत्ती बोर थले काली कार है नी मेरे डब बत्ती बोर थले काली कार है, डब बत्ती बोर थले मेरे डब बत्ती बोर थले काली कार है। बैठे कार विच मेरे चुनवे जे यार नी वट खान पैंदे पंगे जान जा लैंदे असी बैठे आ बिठाया बंदे उठने नहीं देंदे लैंदे मिंटो मिंट पट ना तू हस बल्लीए किड़ा करदा तंग मैनू दस बल्लीए साडे मैटर च आउंदी ना पुलिस बल्लीए करदा तंग किड़ा दस बल्लीए जट गैंग नहीं बनाउंदे गैंगा रन करदे पैपण रखिया चढ़दे तो चढ़दे नहीं जिथे चलदे रकाने पूरी लहर फड़दे बंदे जिगरे वाले आ साडे नाल खड़दे नहीं दिन ढलदे ही हो जे शुरू दिन बल्लीए किन्ने टक ने पिंडे ते ना तू गिण बल्लीए होया वैल पूना करदे नू चिर बल्लीए मिंट लगदा नहीं खोलदा ही सिर बल्लीए नहीं सिर पर्चे बथेरे पुकदे आ यार दे काले शीशे कराए बिलो काली कार दे जांदा 10 के जदों भी जट जावे मारते। भाई मेरा काम बनता था मतलब एम्बुलेंस को रास्ता देना, ठीक है ना। मैं ये मैं ट्रैफिक क्लियर करने लग गया था भाई। एम्बुलेंस पता नहीं बहुत धीरे चला रहे थे भैया, पता नहीं क्यों। तो फिर मैंने गाड़ी वालों को साइड भी कर रहा था, ऑटो वाले को भी साइड कर रहा था। फिर चेक कर सकते हो मिरर में दिख नहीं रहा, मैं चेक मिरर में देख रहा था। चेक कर सकते हो यार, आवाज़ क्यों नहीं है आज के ब्लॉग में। तो यार आज का जो ब्लॉग बना था ना भाई, मज़ा आ जाता आपको यार आवाज़ होती तो। फिर बस के साइड में चल रही थी भाई एम्बुलेंस, तो फिर मैं निकल गया था भाई आगे। तो एम्बुलेंस को जाना था शायद राइट की लेफ्ट गई थी, मुझे याद नहीं है। मैं चले गया था भाई सीधा, भैया ने इंडिकेटर वगैरह दिया था शायद आगे जाकर, तो उनको जाना था भाई इधर से अंदर वगैरह कुछ तो भी जाना था। तो फिर मैं निकल गया भाई लोकेशन की तरफ। तो चेक कर सकते हो बाइक की पावर, और बैटमैन चेक कर सकते हो बैटमैन के अंदर जो पावर है भाई, 106, 108, 109 पे चल रही थी भाई बाइक। मेरे को बैटमैन खुश ही कर देती थी, मैं वो ही बोल रहा था भाई हाथ जोड़कर। तब बैटमैन जैसी पावर किसी बाइक में नहीं है भाई, ठीक है ना। तो चेक कर सकते हो भाई क्या चल रही है अपनी बैटमैन। तो भाई साहब क्या चलती है भाई ये
इसकी ब्रेकिंग, इसके इंजन परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है भाई। जो भी लेना चाहते हो सीखने के लिए तो भाई RS 200 ही लो। भले उतने पैसे नहीं, डाउन पेमेंट इंस्टॉलमेंट पर लो भाई, पर RS ही लेना। इतनी अच्छी, जिसकी इतनी तारीफ करूँ उसके लिए इतना कम है भाई। मैं कभी भी सैड होता हूँ, कभी भी मैं गुस्सा हूँ तो भाई बाइक चलाता हूँ, तो बाइक मेरे को खुश कर देती है भाई। फिर मैं निकल गया था भाई, अपनी राइड कंटिन्यू कर रहा था। चेक कर सकते हो ट्रैफिक भी था, और फिर हमको जाना था भाई लेफ्ट की राइट शायद। तभी हम जा रहे थे भाई, उधर एरोप्लेन वगैरह रहते हैं, उधर मैं लेके जा रहा था बाइक को। इधर यहाँ से हम लिए भाई लेफ्ट। लेफ्ट जाने के बाद भाई पुल के ऊपर से जाना था, तो फिर से हमने एक लेफ्ट लिया भाई। ये चेक कर सकते हो आप। लेफ्ट मुड़ने के बाद भाई लीन चेक करना मेरी बस अभी। अंशुमन डर रहा था भाई लीन पर। चेक कर सकते हो भाई, लीन चेक करना बस। लीन चेक करो भाई पैडमैन की। और पता नहीं हैंडल काँप रहा था भाई। चेक कर सकते हो भाई लीन पर। अंशुमन डर रहा था भाई, और मुझे भी डर लगता है जब वो मारता है। तो चेक कर सकते हो भाई बाइक क्या चल रही थी। तो अभी मैं बाइक भगाने वाला था, तो उसको बता दिया भाई पकड़ के बैठना। तो अभी चेक करना है, बाइक भगाने वाला था। तो चेक कर सकते हो अभी। अभी मैं भगा रहा था भाई बाइक। चेक कर सकते हो भाई आप। जो बाइक चल रही थी, फिर मज़ा ही आ गया था भाई बाइक चलाकर। तो चेक करो भाई, चेक करो बैडमैन की पावर चेक करो। जिनके पास भी RS 200 है वो कभी भी मत बेचना भाई, उसको लगे ट्यून करवा लेना, पर RS जैसी पावर किसी बाइक में नहीं हो सकती भाई। तो यहाँ से फिर हम गए थे भाई, सीधा सीधा जाना है आप सभी को। अगर आप आ रहे हो इस लोकेशन पे, खासकर प्लेन भाई, प्लेन इतने ज़्यादा रहते उधर, मतलब पता नहीं प्लेन का क्या सीन रहता है उधर। तो खड़े रहते हैं भाई सारे प्लेन, वाइट कलर में थे और ब्लू की टचिंग थी भाई। बहुत बड़े बड़े एरोप्लेन थे, 15-20 एरोप्लेन थे भाई उधर। रनवे था, रनवे, एयरपोर्ट नहीं था, सिर्फ रनवे था उधर। शायद एयरपोर्ट बन रहा है, मुझे नहीं पता कि ओल्ड रनवे, तो पता नहीं। तो आप सभी देखना है अभी। और थोड़ी सी दूर लोकेशन है, तो यहाँ से लेना है भाई आप सभी को। गोल गोल घूमना है इधर से, मतलब लेफ्ट साइड में जाना है, राइट साइड में जाना है आप सभी को। ये चेक करो, ये मैंने बाइक घुमाई, फिर अभी लेफ्ट लेना है। ये चेक कर सकते हो, नीले कलर का बोर्ड भी लगा है। तो चेक करना, फिर क्या करना है आपको, सीधा सीधा जाना है भाई, ठीक है ना। मैं यहाँ से थोड़ा कट करने वाला हूँ, मतलब पॉज करने वाला हूँ। तो ये चेक करो भाई, यहाँ से आ चुके, रिएक्शन भी मिल रहा था मुझे ब्लॉक का। चेक कर सकते हो भाई लोकेशन में। लोकेशन जो मज़ेदार लोकेशन है भाई, कोई भी आ सकता है, मतलब किसी को घूमना ही है मेरे जैसे, मतलब मोटो व्लॉगिंग करते हो तो भाई इधर की लोकेशन ज़रूर दिखाना भाई। जो भी मोटो व्लॉग्स बनाने चाहते हैं, मतलब ट्रैवल करना पसंद है, तो भाई बहुत अच्छी लोकेशन है। जिनके पास साइकिल है ना, वो ऑफ रोडिंग के लिए भी आ सकता है इधर। ये मेरे घर के पास लोकेशन होती तो भाई मैं डेली आता भाई साइकिल लेकर। तो चेक कर सकते हो भाई, यहाँ पर आपको ट्रक भी खड़े हुए मिलेंगे, कंटेनर वगैरह। बहुत सारे कंटेनर थे भाई राइट साइड में, और लेफ्ट साइड में थे भाई एरोप्लेन्स। तो चेक करना, अभी बस आ ही चुके हैं। इधर लेफ्ट साइड में देख सकते हो भाई एरोप्लेन ही थे। आगे चल कर दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर रोक देते हम बाइक। ये चेक कर सकते हो भाई, यहाँ पर चेक करो गाइस, एरोप्लेन बहुत बड़े बड़े थे भाई। और इधर कर देते हम बैडमैन को पार्क। 5:10 हो चुके थे भाई। ये चेक करो भाई, एरोप्लेन ही थे उधर,
बहुत सारे थे भाई, 15-20 एरोप्लेन थे उधर। बहुत अच्छी लोकेशन थी भाई वो, मज़ा आ गया था इधर आकर। और जो व्यू आ रहा था ना भाई, तो उसका क्या ही बोलना। तो पीछे लोग भी आ रहे थे देखने के लिए। मैं गिन भी रहा था, पता नहीं 15-20 तो पक्का थे भाई, आगे तक थे। को वीडियो में उतना दिख नहीं रहा होगा, 15-20 से ज़्यादा थे भाई। अंशुमन वीडियो बनाने लग गया था, तो चेक कर सकते हो भाई, आगे तक एरोप्लेन थे भाई। तो मैं ग्लव्स को किया मैंने भाई टाइट, ढीले हो गए थे। तो और यहाँ पर रही भाई अपनी बैटमैन। बैटमैन की लुक जो है ना भाई, क्या मस्त दिखती है भाई। बहुत कम बंदों के पास ये कलर की आरएस है भाई, और एक आपके भाई के पास है। और ये चेक करो भाई अपनी बैटमैन की लुक यार, कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखती है अपनी बैटमैन। और हमने मिरर भी इंस्टॉल किए थे भाई, मेरे को अलग से लेना पड़ा भाई मिरर। तो चेक कर सकते हो भाई बैटमैन की लुक यार, जो इतनी तारीफ करूँ उतनी कम है इस बाइक के लिए यार। बहुत क्या बोलूँ भाई, आर एस है भाई एक। तो अभी हम निकलने वाले थे भाई यहाँ से। अंशुमन को चेक कर सकते हो, पता नहीं क्या कर रहा था। ये चेक करो यार, यहाँ पे पता नहीं, ये मेरे को लगा भाई ये लाइट ख़राब हो चुका है। फिर मैंने बोला अंशुमन को भाई बाइक की चाबी ऑन करना, कि मैं ही कर रहा था। मैंने लगा ये की और चालू था भाई, मुझे लगा ये लाइट ख़राब हो चुका है। फिर अंशुमन बाइक पे, और ये अपना न्यू टायर भाई, जो कि इनमें लगाया था। और ये पीछे से ऐसी दिखती है भाई बाइक। तो अंशुमन बाइक लेकर भाग जाता है भाई, चेक कर सकते हो भाई, बाइक लेकर भाग जाता है। फिर पता नहीं यार अपने बाइक के अंदर दिक्कत आ गई थी भाई, सेंसर ख़राब हो गया था शायद, कि पता नहीं मुझे। वो बाइक लेकर भाग रहा था तो बता रहा था भाई न्यूट्रल में ही स्टार्ट हो रही है गाड़ी, गियर में पता नहीं क्यों नहीं हो रही थी, शायद सेंसर में दिक्कत आ गई थी भाई। तो अभी चेक करना, वो मेरे पास बाइक लाता है तब मुझे उड़ा रहा था शायद शायद मेरे को उड़ा रहा था। तो फिर मेरे को बोलता है भाई कि बाइक स्टार्ट नहीं हो रही बोलते हैं। तो फिर मैं लोकेशन दिखा रहा था भाई आप सभी को, ये चेक कर सकते हो। मैं सोच रहा था पहले यहाँ से बाइक नीचे लूँगा भाई, पर मेरे को फिर डर लग रहा था, तो फिर मैंने लिया नहीं भाई वहाँ से बाइक को नीचे। अंशुमन भी आ रहा था भाई, लोकेशन चेक कर रहा था भाई वो भी। ये चेक कर सकते हो क्या व्यू आ रहा था भाई। फिर हो जाता है भाई सेंसर ख़राब बाइक का, चेक करना। अभी मैं स्क्विलफिश भी ऑन है, अभी चेक करना ठीक है। चेक करना, बाइक स्टार्ट ही नहीं हो रही थी, मेरे को लगा कि बैटरी का इशू होगा, पर नहीं। फिर मैंने सोचा यार स्टैंड भी ऊपर है, फिर पता नहीं यार सेंसर में दिक्कत आ गई थी, तो बाइक स्टार्ट ही नहीं हो रही थी। न्यूट्रल में करना पड़ रहा था उसके लिए, न्यूट्रल में स्टार्ट हो जा रही थी। मेरे को लगा फ्यूल का इशू है, फ्यूल का भी इशू नहीं था भाई। हमने 500 का तेल डाला था, मीटर में दिक्कत थी इसलिए दिखा रहा नहीं था। फिर हम और 500 का डालते तो फिर 1000 का हो जाता है अपने बाइक के अंदर। तो फिर पता नहीं काटे दिखा रहे थे भाई। तो चेक करना, अभी मैंने सोचा स्टैंड वगैरह का कुछ सीन होगा, पता नहीं क्या हो गया था भाई सेंसर को। तो यार बाइक में आ गई थी दिक्कत, मैं इतना डर गया भाई। घर से थोड़ा दूर तो है ना लोकेशन, बाइक को कैसे लेना है वो समझ नहीं आ रही थी यार। मैं चालू बंद करके देख रहा था भाई, मेरे को लगा कुछ हो गया होगा, पर सेंसर की दिक्कत आ रही थी। फिर हो जाती है भाई न्यूट्रल में स्टार्ट बाइक। तो अभी हम ले रहे थे बाइक को नीचे, फिर मेरे को डर लग जाता है यार, बिकॉज भाई बैटमैन से जो इतना प्यारी है मेरे को। फिर अंशुमन बोल रहा था भाई पीछे का ब्रेक मत
पैर मत हटाना। तो भाई मेरा हाथ ज़्यादा आगे वाले ब्रेक पर रहता है, मैं आगे का ज़्यादा मारता हूँ, पीछे का थोड़ा कम मारता हूँ। अंशुमन मुझे बता रहा था भाई कहाँ कैसी लेनी है बाइक नीचे, और मेरे को डर लग रहा था तो फिर मैं नहीं ले रहा था भाई बाइक को नीचे। बोल रहा था पीछे वाले पे ब्रेक से पैर मत हटाना। मेरे को गिरने का डर लग रहा था भाई। चलो मैं तो ठीक हो जाऊंगा, बाइक को थोड़ा टाइम तो लगेगा ना यार। मैं बाइक से मैं नहीं चाहता कि भाई बाइक गिराऊ वगैरह, ठीक है ना। मेरे को बाइक से इतना ज़्यादा प्यार ही है। बैटमैन बैटमैन है भाई, जो भी बोलो भाई, चेक कर सकते हो अपनी बैटमैन की लुक। मैंने सोचा यार आगे से वगैरह ले लेंगे, तो फिर हम निकालते भाई आगे से बाइक। अंशुमन को बैठालता हूँ मैं पीछे, फिर मैं कर रहा था भाई बाइक को स्टार्ट। फिर से वही दिक्कत हो रही थी, मेरे को लगा हो जाएगा भाई, पानी वगैरह गया होगा था सेंसर में, पता नहीं कौन सी दिक्कत हो गई थी। तो यार उसके लिए फिर मैं बोला शोरूम दिखाना पड़ेगा। शोन मेरे को बता रहा था भाई कि कैसी लेनी है बाइक नीचे, मैं बोला नहीं यार। फिर बैठ गया था भाई मेरे पीछे अंशुमन। फिर न्यूट्रल में करते थे हम बाइक स्टार्ट। तो अभी हम निकल जाते हैं भाई वहाँ से, और नीचे एक उतारने वाले थे भाई आगे से बाइक। तो चेक करना, यहाँ से हम लेने वाले थे भाई बाइक को नीचे। चेक करना अभी यहाँ से हम ले लेते भाई लेफ्ट में। लेफ्ट पलटा लिया, फिर मैं नीचे उतार दिया था भाई बाइक को। थोड़ा बाइक फिसल भी रही थी थोड़ी थोड़ी। आगे जाकर भाई बाइक अटक जाती है हमारी। गड्ढे बहुत थे यार। जो भी कोई भी आना रहा तो भाई आ सकता है, ज़्यादा दूर नहीं है। शॉर्टकट रास्ता दिखाऊंगा भाई ब्लॉग में, मैंने दिखाया है एंड में, तो चेक करो यार। बाइक फंस जाती है तो फिर मैं बोलता हूँ अंशुमन को उतर के थोड़ा ये कर भाई, तो अंशुमन उतर जाता है। फिर मैं निकालता हूँ भाई बाइक को धीरे धीरे, और बिकॉज भाई बाइक गिरनी नहीं चाहिए, मेरा वही मकसद है कि भाई बाइक गिरे ना बस। बाइक से जितना ज़्यादा प्यार ही है मुझे बैटमैन, तो ये बहुत ही ज़्यादा प्यार है भाई बैटमैन का। तो फिर मैं बैठल था भाई अंशुमन को, और अभी चेक करना, मैं बाइक के ऊपर खड़ा हो जाता हूँ भाई। चेक करना अभी, लोकेशन चेक करो यार, जो मज़ा आ रहा था भाई आज। चेक करना अभी मैं खड़े होने वाला हूँ बाइक के ऊपर यार, ये चेक करो भाई। मैं बाइक के ऊपर खड़ा हो जाता हूँ यार, ये चेक करो। अंशुमन बोलता है भाई बैठ जा नीचे, तो मैं बैठ जाता हूँ भाई। चेक कर सकते हो लोकेशन, क्या ही मस्त व्यू आ रहा था भाई। और आगे जाकर पता नहीं हमें हरिन, जो नहीं बोलते बड़े से हरिन, हरिन दिख जाते हैं भाई हमारे, मेरी इतनी फट जाती है भाई आगे जाकर। यहाँ पर नहीं दिखते, अभी देखना मैं उधर लूँगा ना, आगे जाकर देखना कैसे बड़े से हरिन, और ब्लैक कलर थे क्या था तो पता नहीं भाई, हॉर्स जैसा तो दिख जाता है भाई। हम इतना ज़्यादा डर गया था भाई, मैं को डर लग रहा था भाई कि यार कुछ करेंगे तो नहीं। मैं बहुत ज़्यादा डर गया था भाई। अंशुल बोला चले भाई वापिस, अभी चेक करना आगे जाकर दिखते हैं। चेक करो अभी, चेक करना अभी। यहाँ से हम बाइक को लेते भाई आगे, आगे जाकर देखना भाई क्या होता है। मेरे को लगा, मैं इतना ज़्यादा डर गया था भाई। वो उधर चेक करना बस अभी, उधर देखना आगे, आगे देखना बस गाइस अभी क्या होता है। कैमरा में पता नहीं भाई अच्छे से आया है कि नहीं, दिख रहा होगा तो भाई वो चेक करो आगे। चेक करो मैं बाइक मोड़ने लग गया था भाई। अंशुमन वीडियो बना रहा था भाई, मैंने बोला अंशुमन को बाइक को धक्का दे यार, बाइक फंस गई थी। फिर मैं बोला भाई अंशुमन मैं बाइक को आगे लेता हूँ यार। वो मेरे को बोल रहा था भाई रुक रुक कुछ नहीं होगा, ठीक है ना।
इसी के साथ ब्लॉग को भी करते रहिए एंड भाई अच्छा साहब। लगा हुआ था तो प्लीज़ लाइक